السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبسة بالي درو شريف. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. آج میں ایک ایسی جگہ پر موجود ہوں, یہ ایک سالون ہے تفاصیل کے نام سے. یہ مدینہ منورہ میں سب سے بہتر اور سب سے مہنگا سالون یہی ہے, مر تفاصیل مینز پرسنل کیئر سینٹر. یہ دیکھیں سامنے, یہ ماشاء اللہ کافی سارا اس کا رقبہ ہے. میں بھی اندر جا کے اس کا جو ہے وہ مزید ویو آپ کو دکھاتا ہوں. یہاں سے اس کی انٹرنس ہے ماشاء اللہ, اور یہ کاؤنٹر ہے ریسیپشن. یہاں سے جو ہے وہ کسٹمر کو ڈیل کیا جاتا ہے, اور یہ کچھ پروڈکٹس بھی ہیں برانڈیڈ یہاں پر, یہ لوگ سیل بھی کرتے ہیں اس کو. یہاں پر سارا انہوں نے ڈسپلے کیا ہوا ہے. یہ ویٹنگ ہال جو کسٹمر آتے ہیں جن کی بکنگ ہوتی ہے, تو جب ان کی باری آتی ہے وہ انتظار کرنے کے لیے نا یہاں پر بیٹھتے ہیں, اور کافی وغیرہ کا بھی بندوبست ہے یہاں پر, کافی کیپچینو اس طرح کا کسٹمر کے لیے نا. یہ دیکھیں, یہ بھی یہ جو پروڈکٹس انہوں نے رکھی ہوئی ہیں نا, یہ انٹرنیشنل برانڈز ہیں جس میں پرفیومز وغیرہ بھی ہیں, اور یہ باڈی سپرے وغیرہ, لوشنز, اسکن کیئر سب چیزیں یہاں پر جو ہے وہ. میں بھی آپ کو جو ہے وہ ایک کمرے کے جو ہے وہ دکھاؤں گا کہ یہ کس کس مقصد کے لیے بنایا گیا ہے یہاں پر. اچھا, یہاں پر سب سے پہلا کمرہ جو ہے یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں اندر, یہ ہے منیکیئر بیڈ کیئر. اس میں جو ہے وہ ہاتھوں اور پاؤں کے ناخن جو ہیں یہاں پر یہ کاٹ کے نا اسپیشلی طور پہ نا اس کے اوپر پھر لوشن وغیرہ لگایا جاتا ہے. یہ جگہ وہی ہے, یہ ہاؤس بنا ہوا ہے, اس میں سارا پانی اور صابن وغیرہ اس میں ڈال کے نا یہاں پر جو ہے وہ کسٹمر بیٹھتا ہے. اور یہ تقریباً کوئی آدھے پونے گھنٹے کا پروسیس ہوتا ہے, تو اس کا 150 ریال لیتے ہیں, 150. یہ بیڈ کیئر اور مینی کیئر یہ دونوں اس میں نا دونوں ہو جاتے ہیں اس میں. اور یہ دوسرا کمرہ بھی سیم وہی چیز ہے, یہ بھی مینی کیئر اور بیڈ کیئر کے لیے نا. یہ بھی اور اس کے ساتھ پھر یہ علیحدہ یہ اور کمرہ ہے. یہ ہر کسٹمر کے لیے اسپیشل کمرہ ہے, اور جو ہے اسی میں بس ایک اسٹاف ہوتا ہے جو کام کرتا ہے, اور ایک وہی کسٹمر ہو گیا. یہ دیکھیں, اچھا یہ چیئر جو ہے یہاں پر اسپیشلی دیکھیں, یہ مشینیں وغیرہ بھی لگی ہوئی ہیں یہاں پر, اور یہ ہوتا ہے فیشل کے لیے, فیشل جو چہرے کی صفائی کے لیے. اس کے پھر جو پیکیجز ہوتے ہیں تقریباً کچھ 3-4 پیکیجز ہیں, جو سب سے کم ہے وہ
200 रियाल से शुरू होता है यहाँ पर ना। पहला पैकेज जो है वो चेहरे की सफाई के लिए, क्लीनिंग के लिए। तो ये इन्होंने सेपरेट एक एक कस्टमर के लिए स्पेशली एक एक कमरा बनाया है। बहुत ही साफ़ सुथरा माहौल है यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह, ज़बरदस्त। और ये दूसरा कमरा, ये भी इसी के लिए, फेशियल के लिए ना। ये दो कमरे एक दूसरे के साथ, ये दोनों ये फेशियल के लिए बनाए गए हैं। और अभी मैं आपको विज़िट करवाता हूँ ये जो हेयर कटिंग के लिए स्पेशली यहाँ पर 8 कमरे बनाए गए हैं। ये 8 रूम्स हैं यहाँ पर, ये देखें, ये यहाँ पर ना। यहाँ पर जो है वो आप हेयर कलर भी करा सकते हैं और दाढ़ी और हेयर कटिंग शेप के लिए ये सारा। यहाँ पर जो है वो दाढ़ी का जो है वो 80 रियाल लेते हैं और कटिंग का जो है वो तकरीबन 100 के करीब है। ये रूम नंबर फर्स्ट है। और इसी तरीके से मैं आपको दिखाऊं कि ये दूसरा कमरा है। और ये बराबर में ये लिफ्ट लगी हुई है ऊपर जाने के लिए, वहाँ पर भी मैं आपको विज़िट करवाता हूँ। ये देखें, ये सारे ये एक ही फ्लोर में एक साइड पे ये 8 कमरे हैं, ये सारे ये शेविंग के लिए। और ये अभी YouTube ये सफाई का जो है ये अमला काम कर रहा है। इसमें देखें ये यहाँ पर जो कटिंग होती है, तो कटिंग के बाद ना ये बाल धोने के लिए ये स्पेशल एरिया ये बनाया गया है। कटिंग के बाद यहाँ पर फिर बालों को धोया जाता है, ये जगह भी और ये भी। और ये जगह जो है ये स्पेशल यहाँ पर ना चीज़ों को साफ सुथरा करके इसको पैकिंग में रखा जाता है यहाँ पर, इस जगह पर। अभी मैं ना ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे हम लोग चलते हैं, क्योंकि जो मसाज के जो कमरे हैं मसाज के लिए स्पेशली जो बनाए गए हैं वो ऊपर ही हैं। तो अभी लेफ्ट नीचे आ रही है। ये फर्स्ट फ्लोर पे जो है मसाज का सारा सिस्टम जो है ये ऊपर रखा हुआ है। और हमाम मगरब भी, ये देखें यहाँ से ना, अभी मैं ये फर्स्ट फ्लोर पे हम लोग आ गए हैं। ये ऊपर का सीन है, ये मैं भी इस वक्त फर्स्ट फ्लोर पे हूँ। और ये नीचे से आप जो है वो सीढ़ी के ज़रिए भी ऊपर आ सकते हैं, और अगर चाहें तो लेफ्ट के थ्रू भी। अच्छा, मैं अभी आपको दिखाता हूँ ये हमाम मगरबी, मुराको बाथ जो होता है ना, इसका जो है वो 250 रियाल लेते हैं ये एक आदमी के लिए। ये है हमाम, यहाँ पर देखें, ये जो है इसमें ये बुखार होता है सारा, इसको जब चलाते हैं तो सारा कमरा जो है ये बुखार से फुल हो जाता है।
अभी आप मेरी आवाज़ को महसूस कर रहे होंगे, यहाँ पर आवाज़ जो है वो डबल हो रही है। तो यहाँ पर ये पानी का सिस्टम है, यहाँ से फिर इसको इस बाउल को पानी को भर के ना यहाँ से इस्तेमाल करते हैं। देखेंगे यहाँ इस जगह पर जो है वो कस्टमर को बिठाया जाता है, ये इस जगह पर। ये भी स्पेशली एक आदमी के लिए होता है, एक आदमी आता है और एक स्टाफ जो होता है वो है इसके लिए ना। ये देखेंगे ये पानी का सिस्टम इधर। ये इस तरह के जो है वो साफ़ सुथरा माहौल मदीना मुनव्वरा में नहीं है अभी तक। यहाँ पर जो है वो लोग जद्दा से, रियाद से, दमाम से लोग आते हैं यहाँ पर। जो एक दफ़ा होके गया वो जब वापसी दोबारा आता है इधर, सुल्ला से इधर आता है। तो ये हमाम नंबर एक, और उसके बाद जो है ये स्पेशली नहाने के लिए आप कपड़े वाला तब्दील करते हैं। ये देखें ये बाथरूम है स्पेशली, यहाँ पर जो है वो ये टिशू वगैरह, ये साबुन, ये लोशन, ये कॉम वगैरह, ये सब चीज़ ना यहाँ पर कस्टमर के लिए अवेलेबल है। ये स्पेशली अलमारियाँ इसमें लगाई गई हैं, यहाँ पर आप अपना थोब और अगर पैंट शर्ट है जो भी है यहाँ पर रख सकते हैं। बहुत ही साफ सुथरा माहौल बनाया हुआ है। यानी इस पे तकरीबन ये जो सेंटर बना हुआ है इस पे तकरीबन 30 लाख रियाल का खर्चा हो चुका है। ये देखें ये दूसरी साइड है, इसमें जो है सेम वही उसी तरीके से। ये इधर अभी मेरे ख्याल में कस्टमर है, ये भी जो है ये हमाम नंबर दो हो जाता है, हमाम मगरबी के लिए। और ये साथ में जो है ये मसाज का कमरा हो जाता है। ये देखें बहुत ही प्यारा साफ सुथरा माहौल। ये जो है वो बेड समझ लें इसके लिए ना। ये शॉर्ट होता है पहनने के लिए, ये शॉर्ट पहन कर ना जो है वो मसाज किया जाता है इसे। और ये एक है वाशरूम और एक है बाथरूम, ये स्पेशल अलग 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 है। बहुत ही साफ सुथरा माहौल। ये टॉयलेट अलहदा बना गया, और ये देखें ये इसकी लाइट ऑफ है, ये इसकी। अच्छा ये इस कमरे में ना बुखार अभी चल रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ कि जब बुखार चलता है और कस्टमर अंदर जाते हैं तो क्या माहौल होता है। ये देखिएगा बिल्कुल कुछ भी नहीं नज़र आ रहा कमरे के अंदर, ये सारा बुखार है। ये देखें ना बिल्कुल इसमें कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, ये सारा बुखार है गर्म। मैं इसको ना दे, ये कस्टमर के लिए रेडी है अभी, क्योंकि जब भी कोई कस्टमर आएगा तो एक बाथरूम जो है ये रेडी होता है कस्टमर को दाखिल करने के लिए। जो ही कस्टमर आएगा तो इसी में जो है वो उसको दाखिल किया जाएगा। अच्छा जी अब हम चलते हैं वो एक मसाज का जो पोर्शन है ना वो दूसरी साइड पे, वहाँ पर तकरीबन 6 कमरे हैं मसाज के लिए स्पेशली। और ये जो मैंने आपको दिखाया है ये जो है वो हमाम मगरबी के साथ एक एक कमरा बनाया गया है। और यहाँ पर जो है अच्छा ये आदमी जो बैठे हैं ये स्पेशली हमाम मगरबी के जो हैं ये बड़े मारूफ। और माशाल्लाह जो भी एक आदमी, अस्सलाम वालेकुम, कैसा हाल खबर, तैयब, कैसे हैं, तक कैसे शुक्र इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। वो ये आदमी जो बैठे हैं ये स्पेशली मोरक्को से आए हैं स्पेशली विजिट पे,
और माशाल्लाह जो इनके पास एक दफ़ा आता है आदमी तो बार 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 जो है वो आते हैं। चलो जी, अच्छा ये मैं भी दाखिल हो रहा हूँ मसाज वाले पोर्शन में ना, यहाँ पर भी आपको दिखाते हैं कमरे जी। ये भाई हैं, ये मोहम्मद भाई, ये बांग्लादेश से हैं जी, और ये मसूल हैं, जो भी कस्टमर आता है तो ये ना उनको इधर लेके आते हैं। ये लाइन आप देख लें, पहले तो ये आप देख लें गैलरी, तो देखें इसमें 6 कमरे हैं और 2 वाशरूम हैं। ये पहला कमरा, ये हमाम, ये पहला कमरा, और इसके साथ जो है जिस पे ये निशान लगा हुआ है, ये इस मरकज़ का तफसील का ये जो है ये लोगो है। तो ये वाशरूम है, देखें ये माशाल्लाह बड़ा साफ सुथरा माहौल। ये वाशरूम नंबर 1, और ये वाशरूम नंबर 2 है, इसमें कोई आदमी है अभी। अच्छा ये सारे एक ही स्टाइल के कमरे हैं, इससे एक ही तरीका है सबका। सेम वो एक ही तरीका सबके लिए ना। ये एक कमरे में एक आदमी होता है, इस ये यहाँ पर ये एक खासियत है कि किसी भी कमरे में, चाहे वो आप हेयर कटिंग के लिए आए हैं या फेशियल के लिए या मसलन पेडिक्योर मैनीक्योर के लिए या रिफ्लेक्सोलॉजी के लिए मसलन जो भी है, तो उसमें सब के लिए जो है वो अलग अलग है। यानी एक कमरे में स्पेशली बस एक आदमी बैठेगा, दूसरा नहीं आएगा। ये जो प्राइवेसी है ये बहुत अच्छी बात है यहाँ पर। ये सारा भी हमने ऊपर भी देख लिया है। ये फर्स्ट फ्लोर जो है ये स्पेशली मसाज और हमाम बुखार ये इसके लिए, और जो ग्राउंड फ्लोर है ये नीचे ग्राउंड फ्लोर में जो है वो आप ऐसे समझ लें कि ये वेटिंग हॉल भी हो गया, यहाँ पर लोग आके बैठते हैं देखें सामने। और अभी हम लोग जो है वो इस सीढ़ी से उतरेंगे नीचे, पहले लिफ्ट से आए थे ऊपर, अब इस सीढ़ी से नीचे से। बहुत ही प्यारा माहौल, 5 स्टार, जिसको आप जो है वो ये कह सकते हैं कि शायद जद्दा में भी ऐसा साफ सुथरा माहौल ना हो जो यहाँ पर इन्होंने बनाया है मदीना मुनव्वरा में। चलो जी, अब तक के लिए इतना काफ़ी, इंशाल्लाह मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। आप अपना और इस चैनल का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।